Press the bell icon on YouTube and don't miss another update. Next level. So what do you think about my nudity on screen? Batao yaar, sharmana kya hai? Huh? Sharmana ki baat hai. Anyone person wants to answer? Is there anyone who can answer this question? Kya lagta hai? Can someone please take the mic there? Yeah. Hello. Good morning, ma'am. My name is Amit Shivas, MBA first year. So I just want to say we are pretty immature to handle these situations. Like if we move to US, United States, Britain, wherever, the audience are pretty mature to handle these situations. And there are many movies like American Pie and many movies. So yeah, we can handle those things. Yeah, but we are mature to handle slow pan camera on your body and you are like, you know, you're dancing. You know, and you're thumping. No, but we are very mature to handle that kind of cinema. Maybe. Can I please request all of you to maintain some silence? Yeah, I know. So yeah, it's exactly like that, you know. When a lot of people actually, as you know, abused me, a lot of people still write me really, really, really bad messages. On everywhere, like the moment Sacred Games came out, I received some 10,000 messages of abuse on my all social networking platforms. And I was like, I actually did nothing, you know, because I have to ignore. What do I have to do? I have to just ignore and, you know, just move on. Because I know what I did was right. I know that, you know, the scene, that moment was part of the storytelling. When you have Varun Grover is a writer and a director like Anurag Kashyap, so you know you don't have to actually worry about it because what we are doing is a narrative structure. So I was not at all ashamed of doing anything. And I think I will keep on doing a bold work when it comes to a good content cinema. So yeah. I think people repeatedly also keep asking that question, do you regret it, would you do it? Because wo sunna chahte hain ki haan, thodi sharam aa gayi. But that's why they repeatedly ask these questions. Yeah, tum logo ko sharam aayi kya dekhte waqt? Nahi aayi na? Tum logo ko titillate hua kya? Hua? What was it? Was it, tum logo ko wo Subhadra दिल में गई मतलब यू फेल्ट अबाउट हर हर पेन या और डू यू थिंक अबाउट स्टिल अ चमेली सुभद्रा चमेली व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट तुम लोगों को शर्म नहीं आया मुझे बस यही सवाल हमेशा पूछते पता है लोग कि यू नो सबसे मतलब सबसे पहला ये सवाल आया था अगर आप ये अपने फैमिली के साथ देखेंगे तो आपको कितनी कितना शर्मनाक होगा क्यों करते हैं आप ये सब या आप मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही आपने तो सब कुछ दिखा दिया मुंह क्या दिखाएंगे आप आई नो या एग्जैक्टली माई रिएक्शन वॉज लाइक दैट ओनली बिकॉज आई टेल यू वॉट आई बिलीव इन यू नो वट एवर रियल वर्क आई डू आई बिलीव इन माई रियल वर्क टू I don't know if you all know that. I try and do something in my real life too. There are so many Subhadras I know. There are so many Durgas. Matlab, I hope you all know that there is a film called Sexy Durga. Let's call it S Durga. S Durga. Ban, ban. S Durga. तो उस वक्त भी हमें काफ़ी कुछ सुनना पड़ा मुझे काफ़ी कुछ सुनना पड़ा इवन एंग्री इंडियन गॉडेसेस भी अभी तो मंटो आ रही है जिसमें मैं इसमें चुपताई कर रही हूँ तो अभी सुनना बाकी है और फिर उसके बाद और ऐसे किरदार आएंगे जिसमें बहुत कुछ सुनना है पर वही है कि ये सब करते वक्त मुझे ऐसे लगता है कि ठीक है मैं जो कुछ सिनेमा में दिखा रही हूँ ये सारी चीज़ें कर रही हूँ उसके अलावा मुझे मेरी ज़िंदगी में भी कुछ काम करना है तो दैट्स व्हाट आई बिलीव दैट यू नो ओके
real life is there. There are Subhadras I know. There are Subhadras which is in pain. There are Durgas I know. We all are Durga, right? We all somewhere feel ki yaar, aaj bhi hum log safe nahi hai. कुछ भी हो जाए कितना भी हो जाए आज मैं सिर्फ औरतों के बारे में ही बात नहीं कर रही हूँ इवन मर्दों के बारे में भी बात करूँ वी ऑल आर नो वन इज सेफ ओवर हियर वी ऑल हैव टू टेक केयर ऑफ आवरसेल्फ सो वही यू नो कि दैट्स व्हाट आई थिंक कि मैं जितने भी किरदार करती हूँ तो वो बहुत जिम्मेदारी से करती हूँ मुझे पता है कि इसके रिपरकशन क्या है इवन गोइंग ऑन न्यूड ऑन स्क्रीन विच वॉज अ पार्ट ऑफ दैट नरेटिव स्ट्रक्चर वॉज इम्पॉर्टेंट सो आई डिड इट If I can just ask a question to the audience, how many of you felt uncomfortable looking at Rajshri and how many of you felt liberated looking at Rajshri? Liberated. Uncomfortable? Hands? Uncomfortable? Nobody? Nobody was uncomfortable. Great. And liberated? Thank you. Thank you. Thank you so much. वो 10,000 जो मैसेज आए मैं उनको भूल जाऊँगी Was it a liberating experience for you, shedding inhibitions? Because, you know, we just look at nudity with so much discomfort, yeah. but we don't realize the process. Is it liberating? Is it? Of course it is. It is liberating. And I know, the process was very comfortable for me. And I know it is part of the narrative structure. I know the text very well. I know her journey very well. Subhadra's journey will have that kind of a thing. A woman, like how her journey is with Gaitonde, with Nawaz's character. You know, where she opens herself is basically she's saying that I want to overpower you. I want to connect you. I want to, like, you know, be part of your decisions. So that's exactly what it is. And I don't think so there is any problem of that. And I felt very comfortable doing the nudity scene. And of course, in later on, there are many films I'm part of now. And, you know, there are many other things which is there. And I don't think so I'll be having any kind of a problem. Great. Can we please have a huge round of applause? How many of you have watched Sacred Games? Everyone's watched Sacred Games? Rajshri, do you think Netflix is also, again, I'm using the word too much, but is Netflix liberating for actors? Because a lot of things that one cannot do in mainstream cinema in India, yeah. Netflix is giving an opportunity. Do you think it's liberating? Yes, I guess these online platforms are really liberating, apart from like Netflix, Amazon, you know, AIB or TVF, and there are so many other platforms that everything is really good. Yeah, but we just have to use it properly, you know. We need to be responsible enough also. Okay? What we are showing, what we are doing is also important. So, yeah, I guess what Netflix has given us is very, very, very amazing. What do you think you could not have done in mainstream cinema that, say, Netflix has allowed you to do? Yeah. See, the problem of the mainstream cinema is we are still stuck with, you know, 5 feet... 9 inches and high cheekbones and a flat stomach. We've still not gone ahead of, you know, those fantasy characters and start looking at women of cinema as a real people. We still want them to be in certain way. Don't we, right? No. Do we? No. Do we still want them to be a fantasy character? No. No, we want them to do something in the cinema, right? Not the running around only. So, what has happened is, you know, whatever my work, like S. Durga and like Angry Indian Goddesses or other films, the reach is not that much. I'm traveling all over the world, but India mein koi dikhta hi nahi hai film mein wo. Matlab, mujhe bahut log bolte, we want to see S. Durga. But main jab screening arrange karti hu, 5 log aate hain. Arre, wo wahan pe atak gaye the, wahan pe atak gaye the. Ab dekho, koi bhai ki film aa jaye. सारा चंदन सिनेमा सारा ये भर जाएगा नो इट्स ट्रू वी आर स्टिल एज अ व्यूअर हैव नॉट चेंज्ड वी आर आई टेल यू वी आर लाइक अ फ्यू परसेंट ऑफ पीपल इन इंडिया वेयर वी वांट दैट कंटेंट सिनेमा वी वांट अ गुड सिनेमा टू हैपन पर जब जब हम बनाते हैं कुछ फिल्में तो उसको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम नहीं मिलता
कौन बेचेगा उसको? हमें बनाने वाले सिनेमा बहुत है, बहुत सिनेमा है. पता है 750-800 लैंग्वेजेस है हमारे यहाँ. इतने इसमें हम लोग कितना सिनेमा बनता होगा, अभी तो काउंट भी नहीं कर सकते कि कितनी फिल्में बनती होगी एक साल में. पर कहाँ है वो फिल्में? क्यों 5 फिल्मों का सिर्फ नाम लिया जाता है? क्यों फिल्म फेयर और ये सारे बड़े अवार्ड सेरेमनी में बाकी सिनेमा कहीं दिखता ही नहीं है? बिकॉज नोबडी वॉन्ट्स टू वॉच इट. इतना रीजनल सिनेमा है हमारे पास. हु नोज अबाउट इट? नोबडी. बिकॉज वॉट वी नो वॉट हैज़ बिन शोन इन आर मीडिया और सोशल मीडिया, अब वही दो नहीं बचे ना, अब क्या करेंगे? तो बाकी सिनेमा जो है उनको मीडिया तो लाइक एस दुर्गा, हमारे पास पैसा ही नहीं था यार. वी मेड दैट फिल्म इन 15 लाख रुपीज. सो हमारे पास वी हैड 15 लाख्स, वी हैड ओनली व्हाट 23 डेज, क्योंकि हमारे पास परमिशन नहीं थे, कुछ नहीं थे. वी वर लाइक वर्किंग ऑलमोस्ट 14-16 hours अ डे टू कम्प्लीट दैट सिनेमा. एंड व्हाई वी डिड इट? बिकॉज वी बिलीव इन दैट सब्जेक्ट. We still believe that we are still not safe. We still have to show this. And you know, one more thing I want to add, ki main sara jo cinema karti hu na, mujhe kabhi kabhi lagta hai it's a failure as an actor. Ki mujhe aaj bhi wahi kahani batani pad rahi hai jo Salaam Bombay mein bhi thi, wo Pathar Panchali mein bhi thi. Aaj bhi hum wahi cinema bana rahe kyunki aaj bhi desh ki jo situation hai, we are still there. We are still talking about, you know, women empowerment. We are still talking about, you know, women's safety. We are still talking about transgender rights. We are still talking about that. ये मुझे लगता है अब थोड़ा बढ़ जाए आगे यार, कहीं ना कहीं तो ये ख़त्म हो जाए कि आगे बढ़ना है हमें. अभी हमने ये पार कर दिया, हमने चलो हमें आज़ादी मिल गई ट्रांसजेंडर LGBTQ में आज़ादी मिल गई, पर आगे क्या? हम सोसाइटी बदली हमने? आज भी एक गिलास घर में अलग रखा जाता है, रखा जाएगा. हम कब बदलेंगे ये सारी चीज़? आज भी जब एक ट्रांसजेंडर मिरर के सामने आएगा, तब गाड़ी के पास आएगा, तभी भी आज भी उसे हकारा जाएगा. कब बदलेंगे हम लोग ये? सो आई फील कि यार आई अंडरस्टैंड एज एन एक्टर आई एम शोइंग ऑल दैट थिंग ऑन सिनेमा, आई एम टेलिंग स्टोरीज, बट आई एम टायर्ड. I'm tired of all these stories. I want freedom, you know. बचपन से democracy के लिए लड़ते आए. ये करना नहीं, ये करना है, ये नहीं करना है, वो करना है. पता नहीं आप लोग कितने लड़े हो अपने घर पे, पर मैं तो बहुत लड़ी हूँ. क्योंकि बचपन में ये भी था ना, फोकस नहीं है. तुम्हें ये भी करना है, तुम्हें वो भी करना है, तुम्हें वो भी करना है. करना क्या है? कितने लोगों को ये सब हुआ है? हुआ है घर में, है ना? अच्छा यहाँ पर नहीं बट एटलीस्ट यू ऑल हैव अमेजिंग प्लेटफॉर्म. बहुत ही सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको प्लेटफॉर्म भी नहीं मिलता है यार. हमें तो, मैं एक औरंगाबाद जैसे शहर से हूँ, कानपुर जैसा ही अपना ही है. तो औरंगाबाद किन किन को पता है? हाँ, कहाँ है औरंगाबाद? महाराष्ट्र वाला औरंगाबाद भैया. अब पता नहीं है? अब पता है का? अच्छा, तो यू नो बचपन से ऐसा होता था कि करना क्या है, बिकॉज यू डोंट हैव अ गाइडेंस, राइट? छोटे शहरों में ऐसे हो जाता है कि माँ बाप मोस्टली कम्स फ्रॉम अ गवर्नमेंट जॉब्स एंड ऑल, एंड यू नो वी डोंट नो व्हाट टू डू. तो भाई क्या है, प्रोटोकॉल है ना जिंदगी का, 12th करो, ग्रेजुएशन करो, पोस्ट ग्रेजुएशन करो, शादी करो और सेटल हो जाओ. कितने लोगों को ये सुनना पड़ता है? थैंक गॉड किसी को नहीं सुनना पड़ता. सुनना पड़ता है क्या? टू बिलीव प्रोटोकॉल. हाँ, तो मेरे भी जिंदगी में ये प्रोटोकॉल था जिसको मैंने हमेशा डिकन्स्ट्रक्ट किया है. एंड दैट्स हाउ यू नो काइंड ऑफ आई रीच्ड हियर, बिकॉज जब तक आप जिंदगी को डीकंस्ट्रक्ट नहीं करते ना, कुछ नहीं होगा यार. कुछ होगा क्या? हाँ, कितनों को लड़ना पड़ता है घर पे? बाहर तो हम लड़ते ही रहते हैं, एक खुद से भी लड़ाई होती है, उससे कितने कितने लोग लड़ते हैं. ये देखो, ये तो बहुत अच्छा है, वेरी गुड. सो बस ये सारी लड़ाई करके ही मैं आज यहाँ खड़ी हूँ. पता नहीं कल कहाँ रहूँगी,
So, yeah. Questions for Rajshri. I want more women to ask. There, can someone take the mic there? Ma'am. Yeah, go ahead. Hi. Hi, ma'am. Hi. Your name? Ma'am, my name is Chahat Dolani. Hi, Chahat. Ma'am, I wanted to ask you, it's just a statement. People keep trolling women actors who are like taking part in nudity and all of that. Still, we tend to pay for, like, it is not there in the mainstream cinema. It is not in like a huge amount in the mainstream cinema, but then it is there in Netflix and all of that. We tend to pay for that. We are paying for it and we are watching it, like, we pay for it every month and we are watching it. But still we have the audacity to stand up and question the actors who are, you know, taking up the initiative and bringing about a change in India regarding that. So how fair do you think is that? Why isn't a Salman Khan trolled for being topless and why are you trolled for being topless, I think. ये तो इन्हीं लोगों से पूछना चाहिए कि क्यों ट्रोल करते हो यार. You think we're being unfair when we troll you? And I'm saying we on purpose. Yeah, thank you for doing that. In fact, I consider myself also over there because I also made a lot of mistakes. I don't know, I must have thought about it. But things changed. I learned my lessons. I understood good and bad. And I think one day people will. I still have hope that things will change. At least you all are there. When you'll go out, the next generation will come and you will teach them. Then the next generation will come and then you will teach them. And that's how it is going to be. Aaj tumne jo mujhe kaha ki, like, you know, ki mujhe kyun troll kiya jata hai, ek mard ko kyun nahi kiya jata hai? Kisi bhi mard ko topless hai. Because that's how it is. इतना डीप है ना हम में, इतना डीप है, कितना भी हम हिंदुस्तानी हैं का बहुत डीप थिंकिंग है ना, हमारी सोच है ना कि ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए. हम लोग इससे अभी तक बाहर ही नहीं निकले हैं. तो जब हम लोग इन सारी चीज़ों से, इन सारे पॉलिटिक्स से, इन सारे इससे हम बाहर निकल के एक ह्यूमन की तरह सोचेंगे तो मेरे ख्याल से समझेंगे कि गलत क्या है और सही क्या है. तो बस तब शायद दुनिया बदलेगी. मैम, मोर क्वेश्चंस. मैम इधर, लेफ्ट लेफ्ट. मैम. हाँ मैम, राइट राइट. हाँ जी, बताइए. अरे मैम, सेंटर नहीं, सामने. हाँ सामने. मैम, गुड आफ्टरनून मैम. आई एम अक्षय कुमार गुप्ता एंड माई क्वेश्चन वॉज दैट सीक्रेट गेम्स इज अ पार्ट ऑफ सिनेमा एज वेल एज गेम ऑफ थ्रोन्स इज ऑल्सो बट डू यू थिंक दैट मेन स्ट्रीम इंडियन सिनेमा विल रीच अ लेवल वेयर न्यूडिटी इज कॉमन और इज एक्सेप्टेबल बाय द सोसाइटी एज वेल एज द प्लॉट लाइन्स दैट दे डेवलप और द नैरेटिव दैट दे ट्राई टू वर्क ऑन because sacred games and game of thrones is a story which works very fast paced and in our mainstream cinema we see that serials take about 1000 episodes and 2000 episodes to just convey a simple message so do you think that mainstream cinema will reach that level at some point where we can compare it with netflix and hbo original or amazon prime video see the thing is that as long as it's a good content I think story is story right तुम उसे नेटफ्लिक्स पे देखो या बड़े सिनेमा हॉल पे देखो या तुम्हारे मोबाइल पे देखो तुम्हें एक अच्छी अगर कहानी देखने को मिल रही है समझने को मिल रही है तो फिर उसमें क्या है क्या नहीं है इट्स अ सेकेंडरी राइट बिकॉज व्हाई लाइक यू नो नाउडेज आई गेट सम स्क्रिप्ट्स वेयर पीपल से दैट एंड देयर इज समथिंग लाइक दिस आई सेड हैव यू प्लांटेड इफ इट्स अ नरेटिव स्ट्रक्चर देन टॉक टू मी अबाउट इट मैं ये बोल रही हूँ कि अगर उस नरेटिव स्ट्रक्चर में वो न्यूडिटी है या यू नो कुछ अलग कुछ इंटीमेट है या वट एवर इट इज़ वो अगर उस स्ट्रक्चर में है तो और वो कहानी अच्छी है वो लिखी अच्छी है उसका उसके किरदार अच्छे हैं तो वो ठीक है अगर वो नहीं है तो वो नहीं ठीक है ठीक है तो फिर तुम कितना भी कुछ कर लो यू कैन नॉट डू एवरीथिंग इन द नेम ऑफ आर्ट राइट यू कैन नॉट तुम्हें उसमें कुछ कहानी डालनी होगी तुम्हें उसमें एक अच्छे किरदार एक मैसेज या व्हाटएवर यू नो इफ देयर इज अ लव स्टोरी शो मी दैट लव स्टोरी
तो वो होना पड़ेगा तभी कोई मायने हैं उस चीज वो न्यूडिटी या किसी भी चीज को करने का तो वो मेरे लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है Rajshri, in the industry, a lot of people have started now speaking out on certain issues, be it 377, you talked about 377 just now, Me Too movement. There were a lot of actors, celebrities from the film industry. They came out and spoke, but they still don't embrace it. They still do not say, okay, I have been victimized, or say, embrace their homosexuality. They'll talk about it, but from a distance. Since you're more privy to this world, what are the shackles and why? What are their limitations? Why are people not actually coming out and embracing these issues as much as they're talking about them now? That's what I told you, you know, ki, when I work on the real projects, I see that, you know, my real world also follow those things, the best things at least. So, you know, writing is very easy, yeah? Don't you think so? When we talk about certain things, articulative and, you know, everything, बहुत अच्छा अच्छा लिखा है ये है, पर कितने लोग उस चीजों को सच्ची में करते हैं, मानते हैं? कितना लोग करते हैं? तुम लोग जो लिखते हो, उसे फॉलो करते हो? कितना करते हैं ना? बस यही धारणा होनी चाहिए यार अगर तुमने लिखा है तो तुम्हें उसे फॉलो भी करना पड़ेगा दैट्स व्हाट आई फील आई कांट टॉक अबाउट अदर्स बट आई ऑलवेज फील दैट कि यार अब जैसे लाइक यू नो आई वर्कड इन अ विलेज फ्रॉम पास्ट 3 to 4 years आई बीन हैंडलिंग अ ड्राउट विलेज तो जब मैंने शुरुआत की थी 3 साल पहले एंड ऑफकोर्स एवरी वन वॉज टॉकिंग अबाउट इट कि कैसे किसान मर रहे हैं क्या हो रहा है पानी नहीं है ये नहीं है सरकार क्या कर रही है हम तो सबसे पहले तो सरकार के पास ही जाते हैं ना सरकार कुछ काम नहीं कर रही है ये कुछ नहीं हो रहा है वो कुछ नहीं हो रहा है तो मैंने भी थोड़ा रैंट किया मुझे भी लगा था अरे क्या हो रहा है क्या हो रहा है पर Thank God to my roots where my father is a farmer और मुझे मैं इन सारे drought areas से belong करती हूँ मैं वहाँ पर मेरा बचपन गया है so I know what is exactly drought is drought पता है किसको क्या है क्या है सूखा है ना किससे होता है वो बारिश नहीं हुई तो सूखा होता है और किस वजह से होता है इनफर्टिलाइन क्या और किससे होता है वाटर लेवल और किससे होता है तो जैसे कि 1, 2, 3, 4 ये तो कारण है ही उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कारण हैं बहुत सारे और उसमें मैं खुद को भी दोष देती हूँ और फार्मर्स को भी दोष देती हूँ सरकार को भी दोष देती हूँ और वो जहाँ पे वो गवर्नमेंट है वो जहाँ पे काम करती हूँ उनको भी दोष देती हूँ बट फार्मर्स को भी दोष देती हूँ मैंने जब रिसर्च किया तो मैं हर एक गांव में गई थी हर एक इंसान से बात किया हर एक जगह जाके देखा कि एग्जैक्टली लोग क्या क्या कर रहे हैं मैं बहुत कुछ एक्सपर्ट नहीं हूँ मैं बस ट्राई कर रही हूँ आज भी ट्राई कर रही हूँ उस वक्त भी ट्राई कर रही थी और तब मुझे ऐसे पता चला कि अरे बोरवेल तो हमारे यहाँ घर घर पहुँचे हैं अरे पेस्टिसाइड तो ऐसे भर भर के डाले हैं कि लोगों को पता ही नहीं है कि उस ज़मीन अभी उगाने के लायक नहीं हो रही है एनवायरनमेंट आज हम इस जिस एनवायरनमेंट की बात करते हैं बीट प्लास्टिक बीट यू नो पेस्टिसाइड्स एवरीथिंग इज रुइनिंग हु एवरीथिंग मगर आज मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में जो भी कुछ हो रहा है वो हमारी बदौलत हो रहा है बिकॉज ऑफ आवर ओन इश्यूज़ And when I did the whole research about it, then I realized कि यार बातें तो बहुत अच्छी तरह से हम कर सकते हैं but solutions के बारे में क्या होगा तो I thought कि यार मेरी तो इतनी हैसियत नहीं है कि मैं कुछ बहुत बड़ा कुछ कर लूँ I thought let's start with a smaller thing. इतना ही कर सकते हैं ना एक government servant की बेटी क्या और कर पाएगी जितना मुझसे हो पाएगा मैंने उतना किया And that's how I started. And As we are talking about like drought issues or even transgender issues, what is important is solutions. हमें बहुत सारी चीज़ों से freedom पहले ही मिल चुका था
पर कितनी सारी ऐसी चीजें हैं जिनको आज भी हम लोग इन्हों फॉलो करते हैं, नहीं है ना? आज अगर किन्नर्स लोग हैं जो ट्रांसजेंडर हिजड़े जो कम्युनिटी है, आज भी उनको जॉब्स नहीं मिलते, तो हु इज गोना डू, व्हाट इज गोना हैपन विद देम? सो लेट्स क्रिएट मोर जॉब्स. व्हेन इट कम्स टू ड्राउट, लेट्स डू मोर एंड मोर अवेयरनेस. कितना कुछ प्रॉब्लम्स होता है यार, मैं बताऊँ, मैं रोज़ 50 फार्मर्स और लगभग कुछ 15-20 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जिनसे मैं हमेशा बातें करती रहती हुई, बाबा सर मेरा ये बिल पास कर दो, सर मुझे वो स्कूल का स्कूल बनानी है. जैसे मैं एक स्कूल बनाने के लिए कब से कोशिश कर रही हूँ, मुझे वो लेटर चाहिए, क्या आप स्कूल तोड़ सकते हो और स्कूल बना सकते हो? आज भी मैं, क्योंकि आज तुम लोग मुझे सीक्रेट गेम्स के नाम से जानते हैं, महाराष्ट्र नहीं जानता ना. आज तुम लोग हो जितना देखते हो, बहुत सारे ऐसे लोग हैं वो आज भी थिएटर में जाके भाई देखते हैं ना, इस बहन को कौन देखेगा. तो आज भी मुझे जूते खिसाने पड़ते हैं ऑफिस में जाकर. मतलब मुझे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैडम आप क्यों जाती है गवर्नमेंट ऑफिस. मैंने कहा यार कौन जाएगा फिर, कौन करेगा? सब लोग बोलने के लिए तो बहुत है, अरे वॉलंटियर मैं मैडम मैं आना चाहता हूँ. फिर मुझे मैसेज करते बोलते मैडम प्लीज़ आज सुबह उठा देंगे क्या, मैडम मुझे वहाँ से पिक करेंगे क्या? नहीं है हम में उतना ये आज. आज हम लोग पता है बोलना बहुत चाहते हैं, पता है मुझे बोल की लब आजाद है तेरे, पर करना बहुत ज़रूरी है, सॉल्यूशंस बहुत ज़रूरी है. सब लोग इवन लाइक आई डोंट अंडरस्टैंड पॉलिटिक्स दैट मच, बट मुझे मैं वही सोचती हूँ कि यार ग्राउंड लेवल पे कुछ नहीं हो रहा है. और मैं जाती हूँ जब ग्राउंड लेवल पे, मैं जब उन ट्रांसजेंडर के साथ बैठती हूँ तब मुझे पता चलता है कि यार नहीं चेंजेस हो रहे. Then what is the solution? We have to keep trying. That's what I try. Rajshri is saying that she doesn't know much about politics, but she's a very political person, opinionated political person. So anyone has political questions, ideological questions for Rajshri, please let's make her uncomfortable. Simple question. Ma'am, good afternoon, ma'am. Ma'am, over here, top. Kidhar. Idhar, ma'am. Hanji. Good afternoon, ma'am. My name is Sufyan. Hi, Sushant. You brought up this very nice point that we as the citizens of this nation do not move forward from the small thinking that we possess. For example, you said that the nudity was part of the plot. We do not understand that it is part of the plot, but we take it as an action of rebel. So what I wanted to ask was the matter of women empowerment and feminism. What I believe, I respect women, meri bhi maa hai, meri bhi behen hai, meri bhi friends hai. I respect them all as women. But as women, and I, more than a gender, I respect them as people. So what I want to ask is that I believe the mere existence of the word feminism is proof that there exists anti-feminism and anti-feminists. What we need to understand is the psychology behind the human brain. That if we present something that is against against the norms, we are basically triggering a reaction for them. So ma'am, don't you think that we need to move ahead of this as well, that instead of acting as feminists, we need to act as normal human beings, of citizens of a nation, and act normal? You said it. Tumne ma'am, but, I know. But what I'm trying to explain here is that why does not anyone else understand this? That's what I also feel. Why? That's what I guess I've answered my question itself. You only said it. Let's go ahead with, you know, all the norms, terms, this, that, hey, wo. In sabse pare hoke, let's start working. You only said, right? All right, so I've answered my own question. So yeah, round of applause for him. And that's what we want, yaar. Humko yehi chahiye. कि हमको इन सारे टर्म्स कंडीशंस लेफ्ट राइट सेंटर इन सबसे परे एक दुनिया चाहिए जो हमारी हो, जो हमने बनाई हो और जो हम सबके लिए हो. उसमें ना कास्ट हो, ना कलर हो, ना किसी भी चीज़ का ये हो. दिस शुड बी आवर्स. If I can just add to his question, I think what he also wants to ask is, does the existence of feminism reinforce sexist ideas and reinforce patriarchy in a way?
I agree. Is that your question? Is that your question? You think so? Okay. Does it reinforce patriarchy? ढीठ हो जाते हैं लोग. Sorry? ढीठ हो जाते हैं लोग कि नहीं इतना बोल रहे हैं तो हम और करेंगे. नहीं यार अब पता नहीं बाकी के बारे में तो बता नहीं सकते. मैम क्योंकि आप किसी को बोलो कि तुम ये गलत कर रहे हो ऐसे नहीं होना चाहिए ऐसे होना चाहिए भाई हम क्यों करें भाई हमारा हमारे ये तरीका हम ऐसे ही मानते हैं हम बचपन से ही करते आ रहे हैं तो मैम दिस थिंकिंग इज इन आवर नेशन नो मैटर व्हाट यू डू नो मैटर हाउ मच यू ट्राई दिस थिंकिंग एग्जिस्ट एंड विल एग्जिस्ट ऑन फॉरएवर सो व्हाई डोंट वी ट्राई टू टैकल इट इन अ डिफरेंट वे व्हाई डोंट वी अंडरस्टैंड द माइंडसेट ऑफ द पीपल ऑफ आवर नेशन इंस्टेड ऑफ फॉलोइंग व्हाट अदर नेशंस एंड व्हाट वुमेन ऑफ अदर नेशन आर परसुइंग व्हाई डोंट वी मेक अ वे ऑफ आवर ओन दैट वी हमने प्यार से भाई ऐसे नहीं देखो तुम कर रहे हो तुम्हारी सोच सही है मगर इसको इस तरह से करके देखो मैम व्हाई डोंट वी अडॉप्ट दिस मेथड ऑफ कोर्स दैट्स what I'm saying I agree with your point why don't we do that ye is hisab se mat karo is hisab se matlab tum kis cheez kis tarike se use samjha rahe ho that is what is important aur ye sari jo cheeze hai ki jab that's what right am I going correct yes ma'am main yahi bol rahi hu tumko ki mujhe tumhara sawal samajh mein aaya of course I got it but that's what I'm saying ki I agree ki agar aap kisi ko bol rahe ho ki tum इस हिसाब से नहीं इस हिसाब से करो पर तुम्हें पता होना चाहिए कि क्या है वो मतलब अगर हम आज कुछ अगर गलत चीज़ बोल रहे कि भाई अब जैसे आई ऑलवेज से दैट यू नो सोशल मीडिया इज वेरी इंपॉर्टेंट बट यूज इट करेक्टली बिकॉज इट्स लाइक अ वेपन यू नो इट्स लाइक अ वेपन तुम किसी को किसी की कुछ लिख के तुम पूरी तरह से हत्या कर सकते हो या किसी को तुम सर पर चढ़ा के रख सकते हो राइट Do you agree with this? Yes, yes. है ना किसी को भी तुम गिरा सकते हो किसी को भी उठा सकते हो आज कोई भी स्टार बन सकता है कोई भी गिर भी सकता है किसी एक छोटे से एलिगेशन या किसी भी चीज के वजह से सो एग्जैक्टली इट इज कि वी हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल इनफ कि हम क्या कर रहे हैं जैसे तुम बोल रहे हो कि ये गलत है ये सही है हमें पता होना चाहिए कि गलत क्या है और सही क्या है और इस चीज़ के लिए वी ऑल नीड टू हैव दैट काइंड ऑफ अवेयरनेस जब न्यूडिटी के बारे में सब लोग बोल रहे थे कि यू नो There is no awareness कि क्या exactly है वो Is it right? Yes. मुझे लगता है कि मैं तुम जो बोल रहे हो मैं agree करती हूँ इस चीज़ के लिए I just wanted to present my opinion in front of a public Yeah, it's not an opinion, I think it's a statement, right? कि that's what you're saying. More questions? I have the mic. Yes. All right. So, hi. Hi. I don't consider myself to be, you know, with that old school of thought. But this ravishing anchor has been asking you again and again that nudity is liberating, and I strongly, strongly don't agree to that. You? How nudity cannot be liberating? Mm-hmm. How can that be liberating? Liberating is not a word to be attached to that. Mm-hmm. And certain things are very personal, and they should be kept personal. Yeah. Is my strong view on that. Okay. And it's not that if you don't, you follow. You should ape the West. So if they're doing this, we should also do that. Hmm. I mean, I don't. I'm not comfortable. No. See, if you that's my view. Absolutely yes, and thank you so much for that because there are many people who disagree with it. Right. There are many people, and no, I want to understand how is it liberating. Hmm. How do you call it liberating? You agreed that it is liberating. Yeah, can you explain it how it is liberating? Because I'm what I'm doing is I'm not Rajshri over there. I'm Subhadra over there. Whatever characters I'm playing, I'm playing that character. You see me in real life, I'm a completely different person. I'm going through that narrative structure. People who has written it, like Varun Grover and these have come from a very, you know, like there is a lot of value in them. There is a lot of things, but like, you know, whatever they have written as people acknowledge that those things. They will not put that kind of a thing just, you know, to titillate anyone. Right? Do you all know Varun Grover? Do you all know Anurag Kashyap? So, I'm not saying ki they, like they are the best one. Of course they are. बट मैं वही बोल रही हूँ कि इन लोगों ने अगर कुछ लिखा है आरती बजाज जैसी एमिनेंट एडिटर ने अगर उतना ही पोर्शन रखा है तो ये उस चीज़ को दिखाने के लिए नहीं किया यार वो नरेटिव स्ट्रक्चर में है आज अगर आप न्यूडिटी के बारे में बात करते हैं पता है जो इतने सारे जो लोग डिसएग्री के हुए थे जितने सारे लोग ये थे कितना वायरल हुआ है वीडियो ये पता है किसी को हाँ और लोगों ने देख देख के मुझे ही भेजा है और Rajshri इट्स यू व्हाट डू आई से टू दोज पीपल
और पता है कितने सारे ऐसे रेप वीडियोज है वो सर्कुलेट होते हैं. डू यू नो सच अ ह्यूज इंडस्ट्री अबाउट दैट एंड नोबडी वॉन्ट्स टू टॉक अबाउट इट. हमारे इसमें देयर आर सो मेनी थिंग्स हैपन. यू नो आई समटाइम्स आई फील कि जितने लोग मुझे फॉलो करते हैं ये वो, मुझे लगता है कि यार ये कुछ और बातें करते हैं यार. लेट्स गो अहेड. व्हाई आर यू स्टक देयर? लेट्स टॉक अबाउट फार्मर्स, लेट्स टॉक अबाउट इंडस्ट्री, लेट्स टॉक अबाउट कॉन्टेंट, लेट्स टॉक अबाउट यू नो फेज, लेट्स टॉक अबाउट मंटो, लेट्स सी हाउ व्हाट दे हैव रिटन, व्हाट दे हैव टॉक्ड अबाउट. हम लोग इस बारे में. बट मैडम आपने न्यूडिटी क्योंकि मैडम क्या है मैडम ये, मैं बताए घर जाके ना मैं सोचने लगा इसके बारे में. लेट्स मूव ऑन, मैनी थिंग्स विल हैपन. तब हम बोलते हैं क्या कि आइटम नंबर मत दिखाओ? देखते हैं ना हम लोग, नाचते भी है ना उसके ऊपर. फैमिलीज के साथ नाचते हैं, फैमिली के साथ नाचते हैं. वो न्यूडिटी नहीं है, नहीं है. कैमरा ऐसे जाता है नीचे से ऊपर, वो न्यूडिटी नहीं है. व्हाट डू यू थिंक? नो, इट्स नॉट अ न्यूडिटी. ओ बिकॉज द टिट्स आर हिडन. Nowadays, so it's only that is hidden, na? Aajkal ke costumes, there are only two things which is nudity, is showing your, that's it, right? Baki sab to nudity nahi hai. Arey vulgar to hum nahi, item item to kya yaar? Humko to aadat ho gayi abhi item sunne ki, chhammak chhallo sunne ki aadat ho gayi hai hume. नहीं नहीं, पर मैडम आपने न्यूडिटी की थी. देखो वो वन सेकेंड उधर देखो, न्यूडिटी की ना आपने. इस पे मगर आप बवाल कर देंगे, पर उसी चीज़ पे नाचेंगे जिन्होंने टू थिंग्स ही सिर्फ छुपाई है, बाकी सब कुछ है भाई. वो न्यूडिटी नहीं है हमारे लिए. हम उन सारे शब्दों पे नाचेंगे जिसके बारे में, जिसके वजह से यू नो दे आर काइंड ऑफ वेरी वल्गर वर्ड्स एंड हम लोग खुद ही को डाउनग्रेड करेंगे, पर हम लोग तो नाचेंगे यार उस पर, क्योंकि इट्स क्या, इट्स अ फन थिंग ना. किसको क्या बताए कि क्या है, तू मुर्गी है गटक ले मुझे, मैं मुर्गी हूँ मैं मुझे गटक ले, तो हमको तो मज़ा आता है ना इस पर. बट मैडम आपने वो एक सेकेंड में जो न्यूडिटी की थी ना, वेरी बैड, यू आर पथेटिक. आई हियर दैट थिंग. More questions? Here. Hello. Can someone please Hello, get the mic? Ma'am. Just one second. Can please someone get the mic to this lady ma'am, here? Hello. Just one second. Is this, I have a question. Over here. Go ahead. Ma'am. Just one second. We'll come back to you. Yeah. Good morning. Good afternoon. Right. My name is Yukti Gupta. I'm from MCA. And I would rather like to ask quote one line that I've always been listening to. Good girls from good family don't go for film and history, because the silver is only on the screen, but it is really coated and is very bad for the reputation of a good family. Is it true? It's Have you shamed your family? It's really bad. Of course bad. Not. They are very proud of me. No, I didn't mean by that. Yeah. I meant that good girls don't go there because it's very dirt in it and it's very degrading, disrespectful. Not only you, all the actresses, all the leading ladies who ever are doing the films. This is for everyone. I think what she means to say is Me Too is a real thing. Yeah. So is it a territory that one would rather not venture into? नहीं, हम लोग कितना वेंचर भी नहीं करेंगे ना, तो वी आर स्टिल देयर, वी विल बी देयर. आई डोंट नो, गॉड नोज हाउ मेनी इयर्स. बट एज यू आर सेइंग अबाउट द फिल्म इंडस्ट्री, लेट मी जस्ट गो बैक टू माय लाइफ, क्योंकि मैं इतना उतना ही बोल सकती हूँ कि मैं जब छोटी थी ना, तो मेरे घर पे, पता नहीं सबके घर में ही ऐसे होता होगा, कि कोई भी गेस्ट आते थे तो माई फादर यूज़ टू कॉल मी, डांस करके दिखाओ ना. किसके किसके घर में होता था ये? होता था ना, अरे वो परफॉर्म करके दिखाओ ना, या मेरी बेटी ना ये बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, होता है ना,
होता है क्या? Yes, ma'am. तो मेरी शुरुआत हुई वैसे ही कि मैं मिमिक्री करती थी घर पे. मैं डांस करती थी और मुझे ना कुछ 5 रुपए, 10 रुपए या कुछ मिठाई, ऐसा मुझे ना रिटर्न गिफ्ट मिलता था उस चीज़ का. दैट्स हाउ आई एक्चुअली स्टार्टेड एक्टिंग. देन आई स्टार्टेड डांसिंग इन अ गणपति फेस्टिवल. तुम हम सबके यहाँ पे फेस्टिवल्स होते हैं, तो गणपति में जो कॉलोनी फेस्टिवल होता था, आई यूज टू डांस देयर. तो मेरा क्या हुआ, ऑडियंस बढ़ गया थोड़ा, एक दो के अलावा और लोग आ गए. पर मैं, मेरा भी यही प्रॉब्लम हुआ, मुझ में वो ऊर्जा तो आ गई कि अरे आई वॉन्ट टू डू समथिंग, डांसिंग इज जस्ट गिव्स मी जॉय, एक्टिंग जस्ट यू नो मेक्स मी स्माइल एंड आई फील सो गुड व्हेन पीपल क्लैप, इट्स सो ब्यूटिफुल. बट मेरे घर पे और मेरी सोसाइटी पे, मेरे घर पे बोल नहीं सकती मैं, बट मेरे सोसाइटी में उनको ये था कि अरे यार नहीं नहीं पढ़ाई करनी पड़ेगी. तो माई सिस्टर्स आर, वन इज़ डॉक्टर, वन इज़ इंजीनियर, तो भाई लॉयर तो बन ही जाओ प्लीज़ तुम, क्योंकि तुम अगर प्रोफेशनल डिग्री नहीं करोगे ना, बिकॉज आई हैव कम फ्रॉम दैट बैकग्राउंड, प्रोफेशनल डिग्री करोगे नहीं ना तो तुम्हें अच्छा लड़का नहीं मिलेगा शादी के लिए. हाउ मेनी वेमेन फेस दिस इशू? ओ थैंक गॉड नन. बट आई फेस दैट इशू एंड आई थिंक देर आर मेनी वेमेन फेस दिस इशू. सो आई हैड टू स्टॉप माई सेल्फ फ्रॉम ऑल द जॉय ऑफ माई लाइफ एंड स्टार्टेड वर्किंग. एंड देन you know, then there was a point in my life I got depressed and then I quit everything when I was on my own and I took a decision to come back to acting. Mera maksad nahi, sari koshish ye hai ki surat badalni chahiye. Mere seene mein nahi to tere seene mein hi sahi. Mere seene mein मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही. हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए. थैंक यू. थैंक यू सो मच राजश्री सर. From Lucknow. Yeah. Oh my God. Just worth the carry. Don't go away, Raj. आपके एक भाग तो नहीं रही ना अभी आप? इस टाइम में आपके पास में. This is a life thing. अच्छा. Oh, thank you so much. पता है इसमें एक्सप्रेशन कैसे है? अब क्या करें? हाँ? Season 2 ना? मैं हूँ कहीं तो भूत बन के आने वाली हूँ. थैंक यू सो मच एवरीवन. थैंक यू शेखर सर. थैंक यू मैम. थैंक यू एंड थैंक यू यू ऑल लवली पीपल. यार मज़ा आ गया. थैंक यू. बस मैं बदनाम कुल्फी नहीं खा पा रही हूँ तो क्या करें, अगली बार. भाई फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू से दैट राजश्री इज अ स्टार. डू यू एग्री विद मी और नॉट दैट शी इज अ स्टार? नाउ आई विल टेल यू, आई विल गिव यू अ 1 मिनट लेक्चर अबाउट मूवीज. आई नो वेरी लिटल अबाउट मूवीज. आई हैव नॉट इवन सीन सेक्रेट गेम्स बिकॉज आई एम नॉट एन एडल्ट. आई एम वे बियॉन्ड बींग एन एडल्ट. तो मेरे लिए अभी उसको डाउनलोड करना, सब्सक्राइब करना, फिर उसको ब्लूटूथ पर टीवी के साथ कनेक्ट करना ज़रा चैलेंज है. सो आई एम वेटिंग फॉर वन सेट ऑफ माय चिल्ड्रन टू कम बैक नेक्स्ट वीक टू टीच मी हाउ टू कनेक्ट माय टीवी ऑन ब्लूटूथ विद माय आईपैड. सो आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस. बट व्हाट आई वांट टू टेल यू इज दैट स्टार्स इन इंडिया ऑलवेज रिमेन स्टार्स. सो आप देखिए देवानंद, वो हर फिल्म में वैसे ही चलता था, है ना? दिलीप कुमार हर फिल्म में वैसे ही एक्टिंग करता था. अमिताभ बच्चन, चाहे वो पीकू में हो, चाहे कोई वो एक कौन सी इडियोटिक फिल्म थी बूम,
वो अमिताभ बच्चन ही लगता है उसके अंदर. तो ये सब लोग स्टार जो होते हैं, हर फिल्म में आपको स्टार याद रहता है, कैरेक्टर याद नहीं रहता. लेकिन जो अच्छे एक्टर्स होते हैं, आप देखिए जैक निकल्सन, यू रिमेंबर द कैरेक्टर ही प्लेड, अ फ्यू गुड मैन, यू रिमेंबर द मरीन कर्नल. इन एवरी फिल्म दैट जैक निकल्सन डिड, यू रिमेंबर द कैरेक्टर ही प्लेड. सिमिलरली जूलिया रॉबर्ट्स, जूलिया रॉबर्ट्स इन प्रिटी वुमन वॉज अ डिफरेंट पर्सन, जूलिया रॉबर्ट्स इन एरिन ब्रोकोविच वॉज अ डिफरेंट पर्सन. सो यू रिमेंबर एरिन ब्रोकोविच और यू रिमेंबर प्रिटी वुमन. अब हो सकता है प्रिटी वुमन आप ज़्यादा याद करें, आपने देखी है कि नहीं मुझे पता नहीं, हम शायद आप लोगों की एज में थे जब हमने देखी थी, या उस टाइप की कम से कम एटीट्यूड में थे. सो दीज आर नाउ यू आर सीइंग द राइज ऑफ ए न्यू जनरेशन ऑफ इंडियन एक्टर्स हु बिकम द कैरेक्टर दे आर प्लेइंग. आप राजश्री की बात कर रहे हैं, राजश्री तो अभी अभी हम सब ने कम से कम मेन स्ट्रीम में देखना शुरू किया है. लेकिन लुक एट पीपल लाइक मनोज वाजपेयी, पीपल लाइक ऋचा चड्ढा, हुमा कुरैशी, ऑल दीज हैव बीन गेस्ट्स ऑन डेमोक्रेसी वॉल ऑल्सो. दे बिकम द कैरेक्टर दे आर प्लेइंग. निमृत कौर, आई थिंक शी इज डन टू विद अस. दिस जस्ट बिकम द कैरेक्टर दे आर प्लेइंग आफ्टर द फिल्म. अब वासीपुर के बाद मनोज वाजपेयी की एक इमेज लेके निकले थे आप बाहर, वो लेक्चरस है, वो क्रिमिनल है, लोगों को मारता पीटता है. लेकिन आपको मैं कहूँगा कि हिम्मत करके अगर आप एक फिल्म देखाइए गली गुलैया, हिम्मत करके, इसलिए कि वो कई दिन से आपके दिमाग से जाती नहीं है. मैंने मनोज को मैसेज भेजा कि तुमने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया है, क्योंकि उसके फेस पर जो कन्फ्यूजन है और जैसे उसकी मेंटल डिस्ट्रक्शन होती है उस फिल्म के अंदर अंदर, और वो इतना हेल्पलेस फील करता है और फ्रस्ट्रेटेड कि मेरे साथ क्या हो रहा है, वो आप उसको फील करना शुरू हो जाते हैं. तो इवन अलीगढ़ में जहाँ के उसने वो गे प्रोफेसर का रोल अदा किया, जिसकी वजह से मैं कहूँगा उस गे प्रोफेसर की वजह से भी आज एक 377 के ऊपर ये ऑर्डर हुआ है. सो दीज पीपल देन बिकम कैरेक्टर. सो मनोज टोल्ड मी दैट एक्चुअली इट टुक हिम सम टाइम गेटिंग आउट ऑफ दैट कैरेक्टर बिकॉज इट हैड ग्रोन इनटू हिम सो मच दैट ही हैड टू सॉर्ट ऑफ फाइंड थेरेपी इन हिज ओन हेड टू गेट आउट ऑफ दैट कैरेक्टर. सो दीज आर पीपल हु बिकम द कैरेक्टर्स दे प्ले. सो प्लीज डू थिंक ऑफ देम एज दैट. अब वो ज़माना चला गया कि अजीत हिल हर फिल्म में विलेन ही बनेगा और हर फिल्म में वो एक उस तरह का मोना डार्लिंग वाला डायलॉग ही बोलेगा, राइट? दोज थिंग्स आर नाउ ओवर. दिस इज़ द न्यू सिनेमा, वी आर न्यू पीपल, वी आर न्यू ऑडियंसेज, ऑल ऑफ यू आर न्यू ऑडियंसेज. द फैक्ट इज दैट ऑल ऑफ यू हैव दिस क्वेश्चन इन योर माइंड एंड वाई डू वी हैव हर हेयर. शी इज़ द बेस्ट पॉसिबल guest to have on Democracy Wall, because what is creative life, what is cinema, what is art, culture, poetry, painting, it's all about free speech, it's about free expression. So there is no better representative of free expression than someone like Rajshri. In fact, I'm meeting for the first time, and I've now read up about her work in her village, and I promise to come to your village and see what you're doing there. Aap log bhi aake dekhiye. And this is creative life. In creative life, you don't become, in real life, the character that you are playing. See, Amitabh Bachchan ko hum kabhi yahan la nahi sakte, ki unko lane mein to fir hame PSIT vagaira ka kafi intezam karna padega sare raste mein. Lekin Amitabh Bachchan ek batate hain ki jab Manmohan Desai ke sath filmein banate the, to jab nayi script leke aate the Manmohan Desai, to kehte the Amitabh ke Amit ji, uske baad aapne kuch logon ko peetna hai. तो अमिताभ बच्चन ने कहा, मैंने कहा करीब 20 लोगों को. कहते नहीं नहीं 20 को तो आपने पिछली बार पीटा था, इस बार आप 30 को पीटिए, और फिर अगली फिल्म में 40 को पीटिए, फिर 50 को पीटिए. तो वो ज़माना अब बदल गया है, और फिल्में भी सब तरह की चल रही हैं, भाई की भी चल रही हैं और बहनों की भी चल रही हैं. आप देखिए कितनी फिल्मों के अंदर वुमेन कैरेक्टर है वो भी मेन कैरेक्टर है. अब राजी जैसी फिल्म देखिए जिसके अंदर कि आप देखिए कि पहली बार इंडिया की हिस्ट्री में एक पाकिस्तानी आर्मी ऑफिसर को ऐसा कैरेक्टर बनाया है जिसको आप हेट नहीं करते हैं. पाकिस्तानी फैमिली में जहां उसकी शादी हुई है, ऐसी फैमिली है जिसको आप हेट करते हुए वापस नहीं आते हैं. आप इंडियन लड़की को हीरोइन मानते हैं लेकिन पाकिस्तानी फैमिली को भी हेट नहीं करते. तो ये हमारा देश, आर सोसाइटी इज़ ऑल इवॉल्विंग एंड चेंजिंग, एंड वी शुड अवॉइड फॉलिंग इन टू ट्रैप्स ऑफ वॉट इज़ वल्गर, वॉट इज़ नॉट वल्गर. ऑल ऑफ अस आर प्रोडक्ट्स ऑफ वल्गैरिटी, राइट? Otherwise, we wouldn't be here. If that is vulgarity, so there is no such thing as vulgarity, and there is no such thing as society thinks this way. ये आप लोगों के ज़माने की बात नहीं है, हमारे जब हम टीनेज में थे तब ये ऐसे बोलते थे ना, गाने आते थे, ये दुनिया वाले पूछेंगे मुलाकात हुई क्या बात हुई, है ना? बैरी है ज़माना,
राइट अब कोई ज़माना दुश्मन नहीं है, अभी कोई दुनिया वाले कुछ पूछते नहीं हैं, ये दुनिया बदल गई है और उसके साथ साथ हम सबको बदलना है. सो देर आर मेनी चेंज एजेंट्स हेयर एंड एट डेमोक्रेसी वॉल इट्स आर एफर्ट. सानी एज ए चेंज एजेंट, इफ आई टोल्ड यू हाउ यंग शी इज तो फिर आप and she is already a star reporter. So this is a very new generation. In fact, I get a complex when I deal with people of your generation because I think aapko jitni tricks aati hain life mein utni mujhe itne saalon mein aayi nahi hain. और मैं सोचता हूँ मैं दोबारा से अगर जवान हो जाता, वो तो खैर बहुत लोग चाहते हैं कि दोबारा से जवान हो जाता, लेकिन दोबारा से हो जाता तो फिर मैं ऐसी बातें बहुत सीखता, क्योंकि हम जिस समय में पढ़े हैं 60s, 70s एंड देन वी स्टार्टेड वर्किंग इन लेट 70s, 80s, दैट वाज अ वेरी डिफरेंट इंडिया. दिस इज़ ए वेरी डिफरेंट इंडिया. आपने एक किसी ने बात की अच्छी फैमिली. व्हेन वी हैड स्टार्टेड वर्किंग अच्छी फैमिली वाज अ कर्स. If you were not from achi family, or what was achi family? Ki ji, aapke, your parents should have been very successful in their lives. तो आपके माँ बाप कौन से स्कूल गए, कौन से कॉलेज गए, आपको कौन से स्कूल कॉलेज भेजा, आपके पास कौन से क्लब की मेंबरशिप है, आप टाटाज में नौकरी के लिए जाएंगे तो इंटरव्यू में पूछते थे कि अच्छा यू आर सो एंड सो सन और यू आर सो एंड सो डॉटर, तो खैर नौकरी बहुत मिलती नहीं थी उस ज़माने में. सो दिस इंडिया हैज़ मूव्ड ऑन. ऑल ऑफ यू आर पीपल नॉट फ्रॉम इलीट फैमिलीज. यू आर नॉट पीपल हुज पेरेंट्स नेसेसरली वेंट टू दून स्कूल, स्टीवंस, लॉयला, जेवियर, stuff like that. So this is a new India. So I think all of us are embracing this new India, and that is the idea of bringing democracy wall. So this was, since I got the microphone, I come from Delhi. Humko jab microphone mil jaye hum chhodte nahi aaram se. So I took my 5 minutes. You were a wonderful audience, and Rajshri, you are once again a star. Thank you. Thank you so much.